जाएगा, ग्राफ में तुम्हें आसानी से हो जाएगा, अदरवाइज कैलकुलेशन बहुत ज्यादा हो जाती है। ठीक है, क्लियर? मैं जानता हूं भाई, तुम्हें अपनी अंग्रेजी में मत बताया करो मेरे बारे में, हिंदी में बोल दिया करो, मैं समझ जाता हूं। ठीक है, एक ऐसी मेरा एक दोस्त था कॉलेज में, मिश्रा करके, इसको, ये तो तुम लोग तो जेनजी हो, तुम्हें तो पता ही है ना, इसको क्या कहते हैं? ये सारे टर्म हम लोग जब बड़े हो रहे थे हमारे समय आ रहे थे, हमें नहीं पता था भाई, तो ये नई जनरेशन की टर्मिनोलॉजी है। ठीक है, ये वाला टर्म तो सुना ही है तुमने, मुझे लगता है कह रहा है, कोई कह रहा है अरे लुल हो गए हो, गाली वाली काय दे रहा, बाद में पता लगा लॉल कहते हैं इसको। ये तो पता ही है आपको, ये वाला। मिश्रा ने कॉलेज में, हम लोग सेकंड ईयर में थे, ठीक है, तो मेरे पास आया, और कॉलेज में जाती थोड़ा बहुत होता है, ठीक है, हार्मोनल इम्बैलेंस, तो उनकी एक महिला मित्र बनी, बातचीत भी हो रही थी, तो कहता है मेरे को कि यार भाई एक बात बताओ, हमको लगता है हमारी गर्लफ्रेंड भेड़िया है। मैंने कहा भेड़िया है काहे? कहता रात को आऊ ऐसे ऐसे करती है। मैंने कहा ये कैसी बात है? तो एक बार तो मेरे को भी डाउट हुआ कि भाई हो सकता कुछ हो है। हाँ, और हमारे टाइम में भाई साहब वो मूवी आई थी कौन सी, वो भेड़िया और वो नर पिशाच जो था, अरे अब तो मैं नाम भी भूल गया, मूनलाइट या कुछ करके जो थी, ठीक है, जो भी है, मैंने नहीं देखी, मतलब ठीक है, तो मेरे को लगा भाई होता होगा। मैंने कहा क्या बात कर रहा है? हाँ भाई बहुत बार दिन में नहीं बोलती, रात को तो भाई साहब आऊ करती है। मैंने कहा दिखाओ भाई, ये लिखा हुआ था, हम दोनों ने गूगल करा इसका मतलब क्या है, फिर पता लगा ओ होता है। ठीक है, तो ठीक है, हम लोग शायद थोड़े पीछे होंगे, लेकिन आप में से कुछ बच्चे बहुत ज्यादा पीछे हैं। ठीक है, टू की स्पेलिंग सीख ले भैया, भले तू सीवेज ही बोल मेरे को, टू TWO ये सीख ले। ठीक है, हाँ ट्वाइलाइट, बिल्कुल, हाँ ट्वाइलाइट, तो उस समय हमारे टाइम पे आई थी भाई साहब वो। ठीक है, तो उस समय हमें लगा भाई साहब होता होगा भेड़िया, हाँ काट दी होगा भाई साहब कोई भेड़िया इसको। हाँ, वो करके भी दिखा रहा था भाई साहब, हम सारे बैठे कह रहे हैं कर रहा है, और किसी को भी कोई भनक नहीं भाई साहब ये क्या हो सकता है। जब चैट देखा तब समझ आया कि ये तो ओ है वो गूगल ने बताया वो भी। तो बेटा तुम लिखने से पहले एक बार गूगल करा कर। क्लियर? यस, लव यू ऑल। हाँ, तो मैंने तुम्हें पहले बताया था, मेरे दोस्त भाई साहब बहुत लेवल वाले थे। ठीक है, तुम समझ नहीं पाओगे अभी। ठीक है, हाँ मैंने तुम्हें बोला था ना कि जितना तुम मेरे बारे में जानोगे, मेरे दोस्तों के बारे में जानोगे, उतना ही तुम्हें लगेगा यार ये इंसान सही नहीं लग रहा है हाँ, थोड़ा गलत संगति में रहा है लग रहा है। ठीक है, हाँ, लोग अपने बारे में बताते हैं तो उनका ऑरा बढ़ता रहता है, मेरा घट रहा है, इसलिए मैं चुप हो जा रहा हूँ आजकल। ठीक है, हाँ, क्योंकि सबका ऑरा बढ़ता जा रहा है, मैं अपने बारे में बता रहा हूँ, मेरा घटता ही जाएगा, तो इससे बढ़िया है जो बना हुआ था पहले, बस चुप रहो लव यू ऑल, थैंक यू सो मच। ठीक है, तो प्लीज आप सभी लोग, ठीक है, हाँ, तो प्लीज आप सभी लोग आज के लेक्चर को एक बार ध्यान से सुनिएगा, और जो क्वेश्चन दिए हैं प्लीज ट्राई करिएगा, कल संडे है, प्लीज उसको ट्राई करिएगा, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, देन वी विल गो इन ग्राफ, तो ग्राफ को भी एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। ठीक है, लव यू ऑल बेटा, लव यू ऑल, थैंक यू सो मच। आज आपको पढ़ा करके थोड़ा सा रिलैक्स लगा, ऑल्दो आज मेरा मूड थोड़ा सा, आपकी वजह से वैसे बहुत सारा काम है तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रेस में था, लेकिन ठीक है, मैं थोड़ा सा अपने आपको गुस्सा ना हो, इसलिए उस तरीके से बोल के आराम से पढ़ाया है। आई होप आपको भी अच्छा लगा होगा। ठीक है, हाँ, तो फिर प्लीज डू लेट मी नो अबाउट दिस लेक्चर, मैं आप लोगों के कमेंट्स रात को पढ़ूंगा। ठीक है, मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में, टिल देन टाटा बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए और मचाते रहिए।